Hello students, so in previous lecture we discuss one of the application of Wheatstone bridge, that is meter bridge or slide wire bridge, okay, in which we can find the unknown resistance of the wire with the help of meter bridge, okay, and we can say it is a best practical example to find the unknown resistance, okay. Jo ki pile me condition pai thile s equal to 100 minus l divided by l whole into r, 100 minus l divided by l into r, jo l ta thila pile length of to which or length at which the galvanometer gives zero deflection, okay. So से लेंथ पाई गले हमें 100 माइनस एल करी अपोजिट लेंथ रा पाई गले आर टा थिला मोर पिले नोन रेजिस्टेंस जोटा के हमें रेजिस्टेंस बॉक्स रु ड्रॉ करी छे, ओके, देन हमें अननोन रेजिस्टेंस को मेजर करी परबा, ओके पिले ए क्लास रे कोन पढ़ीबा ना एनदर यूज ऑफ और वी कैन से पोटेंशियोमीटर, ए क्लास हमें मेनली डिस्कशन करबा कोन पिले ना पोटेंशियोमीटर ऊपर, ओके. So what is potentiometer, why it is used, okay, and what is its uses, okay. So we can say potentiometer is an electrical device which is used to measure EMF of a cell or EMF without drawing any current from the source. जब हमें सोर्स रो करंट पिले ड्रॉ न करके सेल रो ईएमएफ टा मेजर करिया पई चाहिबा तब माने से केस में पोटेंशियोमीटर यूज करी परबा, ओके. सो वी कैन से पोटेंशियोमीटर इज ए डिवाइस व्हिच इज यूज्ड टू मेजर EMFs without drawing any current from the source. Okay, please. So this is potentiometer, okay. So how the potentiometer is constructed, okay. So mainly potentiometer consists of a long uniform wire of uniform area of cross section, okay. Long uniform wire or a long wire having uniform area of cross section, okay, and the wire that we use is made of manganese, okay. Jo wire ta pila ame use kariba that is made of manganese, okay. Here jo figure diagram ta asibo pile theoretical pai gote type ra asibo, but practical se wire jo dhetu long achi taka ame different part re divide kar deba of length 1 meter re, okay. Jar theoretical diagram jo theoretical constructional diagram ase pile se construction diagram ko dekhiba. So how a potentiometer is constructed, तो ऐसे पहले कंस्ट्रक्शन को, सो मेनली पोटेंशियोमीटर कंसिस्ट्स ऑफ ए वेरी लॉन्ग वायर ऑफ लेंथ सपोज और वेरी लॉन्ग वायर ऑफ लेंथ एल, ओके. सपोज पहले से वायर टक में ये भी नहीं थी एवरेज ऑफ लेंथ हो चुकी पहले एल हो चुकी, ओके. वन एंड ऑफ द वायर वायर जो दुई टा एंड हो चुकी पहले गोटे एंड बा गोटे वायर रो वन साइड रे हमें कनेक्ट कनेक्शन करिबा गोटे बैटरी ऑफ ईएमएफ ई, बैटरी ऑफ ईएमएफ ई विथ ए रियोस्टेट आरएच, विथ ए रियोस्टेट आरएच एंड देयर इज ए स्विचिंग की के, विथ ए स्विचिंग की के वेयर एज द अपोजिट एंड ऑफ द वायर is connected with a sensitive galvanometer Z with the help of a jockey Z. पूरे जॉकी हमें कनेक्ट कर चुके पहले Z जॉकी, ओके. सो दिस इज द थियोरिटिकल डायग्राम ऑफ पोटेंशियोमीटर, बट प्रैक्टिकल डायग्राम इज नॉट लाइक दैट,
because as the wire length is extremely high, so we have to divide that wire in terms of meter. Okay, so in practical diagram, mainly the wire AB is divided into a number of meters. Number of meters that set on a wooden diagram over a scale. ओके जो स्केल ऊपर है कि हमें ताको कनेक्ट करिबा बा मीटर स्केल ऊपर है ताको कनेक्ट करा जाए ओके सपोज एटा हमें गुटे प्रैक्टिकल पोटेंशियोमीटर डायग्राम में ड्रा करिबा सपोज एटे जो प्रैक्टिकल पोटेंशियोमीटर डायग्राम पिले अछि से प्रैक्टिकल पॉइंट पोटेंशियोमीटर डायग्राम रे जो वायर टा ने भी माने करता लेंथ अछि 4 मीटर ओके 4 मीटर लेंथ वायर ओके दैट 4 मीटर लेंथ वायर इज डिवाइडेड इनटू 4 इक्वल पार्ट्स ओके पले चारिटा वायर को हमें 4 इक्वल पार्ट रे डिवाइड कर देले ईच ऑफ 1 मीटर ओके प्रत्येक रो जो लेंथ होची पले प्रत्येक रो लेंथ को हमें 1 मीटर लेखाय रख देबा सो इट कंसिस्ट्स ऑफ a wire of length 4 meter and this 4 meter is divided into 4 equal parts and each of 1 meter length and these 1 meter lengths are connected over a wooden board fitted with the help of scale but these 4 wires are joined to each other with the help of copper strip dekho bile kete easy diagram achi with the help of copper strip and these copper strips are generally very thick jo copper strip ta me use karuche pile that copper strip is very thick and having a very negligible resistance of that copper strip is very negligible okay pile tale ethi ame gote copper strip kan kariba so these 4 wires are joined with the help of copper strips in such a way that the combination forms that becomes a single wire dekho pile jo combination ta formation hela sir gote single wire ra formation hegala mane kara gote end ku nei galli a aa gote end ku pile nei galli b okay ame eta kon kari je pile a aa b ra gote end re ame emf connect kari che cell of emf e tale eta connect kariba gote cell jar emf kachi pile e ओके ये गोटे एमिटर कनेक्ट कर दियो एमिटर आम मेजर करेंट के फ्लो हो सहित आम पिले कौन करो गोटे रियो स्टार्ट कनेक्ट करवा ओके स्विचिंग की के ओके वाइल द एनदर एंड देख पे एनदर एंड को आम कौन करके ए नहीं जाऊक बी नहीं जा ओके नो प्रॉब्लम यू कैन टेक एनी पॉइंट अनदर एंड इज कनेक्टेड विथ ए सेंसिटिव गैल्वेनोमीटर जी विथ द हेल्प ऑफ ए जॉकी जे ओके सो दिस वन इज द प्रैक्टिकल डायग्राम ऑफ द पोटेंशियोमीटर ओके पिले जो टोटल वायर लेंथ अच्छे पिले ये एल लेंथ आसला मोर 4 मीटर ओके जो इटे हम प्रैक्टिकल यूज करचे से वायर लेंथ अच्छे 4 मीटर दे आर जॉइंड टू ईच अदर विथ द हेल्प ऑफ ए थिक copper strip of negligible resistance such that the combination becomes a single wire of length 4 meter okay one end is connected to a cell of emf e with a rheostat and switching key k while the other end is connected to the sensitive galvanometer g with the help of a jockey z okay pile tale hum kon kariba pile na ethi jo hum draw kariba jo practical diagram ta me nicho सेठ जो जकी जे अच्छे पे आम कहे विदाउट ड्रॉइंग एनी करंट फ्रॉम द सोर्स वी हैव टू मेजर द ईएमएफ ऑफ द सेल ओके आस पे डायग्राम को जेहेतु ये आम कहे जो वायर फॉर्मेशन है से वायर रो लेंथ के अच्छे पे एल अच्छी जेहेतु लेंथ एल अच्छी सोर्स रो ईएमएफ के ई अच्छी जब आम स्विचिंग की कैटा को पे कनेक्ट करदे स्विचिंग की कैटा को जब कनेक्ट करदे तेल ये मोर कौन हम ना गोटे कन्स्टांट करेन्ट फ्लो हम
कन्स्टेंट करेन्ट फ्लो हबो गोटे कमन पोटेंशियल डिफरेंस पाई ये जेहतु रिओस्टाट अच्छे आम पोटेंशियल डिफरेंस सेट करवा मनकर पोटेंशियल डिफरेंस जो मन कर 10 वोल्ट नौचे से मन कर एनी गोटे पोटेंशियल डिफरेंस सपोज वी नेली ताप जो करेन्ट आसला मन कर आई ओके सो व्वेन द स्विचिंग की इज क्लोज सो हाउ द वर्किंग इज टेकन हियर ओके व्वेन द स्विचिंग की इज क्लोज फॉर ए कांस्टेंट पोटेंशियल डिफरेंस अक्रॉस द एंड ए बी आई इज द करेंट फ्लोइंग थ्रू द सर्किट ओके सो लेट वी इक्वल टू पोटेंशियल डिफरेंस अक्रॉस ए बी एंड जो पोटेंशियल डिफरेंस आसे जे मने करे पिले वी आई इक्वल टू कांस्टेंट करेंट I equals to constant current and suppose R equal to जो एयरटा पिले नहीं चे suppose R equal to resistance of the wire AB of length कहते पिले नहीं चो of length L okay so if I take Ohm's law okay according to Ohm's law, पहले V equal to कितने? ना V equal to IR. Ohm's law अनुसार जब दिया सिवा पहले V equal to IR. R हो चुकी पहले resistance. जेतो R का resistance. If I take rho is the specific resistance or resistivity of the wire of area of cross section A equal to area of cross section ओके जब एटम अच्छे पे एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन तेल कौन नहीं पार रो और आर इक्वल टू रो एल बाय ए ओके आर इक्वल टू रो एल बाय ए सो वी इक्वल टू के पे आई आर इक्वल टू आई इंटू रो एल बाय ए बुझेगा पे मनकर ए पोटेंशियल डिफरेंस अच्छी से पोटेंशियल डिफरेंस टा को रिओस्टाट रे चेंज कर देबी चेंज कर देले तले अगेन जो करंट रो वैल्यू अच्छी अगेन सर्टेन करंट चेंज हबो बट दैट करंट इज कांस्टेंट ओके सो दैट्स व्हाई यू कैन से देखो पहले जो कांस्टेंट टर्म्स उडा का सोची त माने कोन कांस्टेंट आसीला करंट अच्छी कांस्टेंट रेजिस्टिविटी कांस्टेंट एरिया ऑफ द क्रॉस सेक्शन अच्छी कांस्टेंट बट करंट जो जीरो आसीबो हमें को जे जीरो कंडीशन केतेबेले आसीबो ना जेतेबेले हमें जकीटा को मूवमेंट करेबा से वायर उपरे एट सर्टेन पॉइंट गैल्वेनोमीटर गिव्स जीरो डिफ्लेक्शन एंड वी हैव टू मार्क आउट दैट पॉइंट से पॉइंट टा को हमें मार्क करि परबा सो एठे हमें नबा कोन ना वी इक्वल टू कते पिल लिखि परबी आई रो बाय ए इनटू एल सो लेट के इक्वल टू आई रो बाय ए दैट इक्वल्स टू कांस्टेंट ओके त माने वी इक्वल टू केते आसी गला पिले ना के एल वी इक्वल टू के एल और सिंपली वी कैन से जेहेतु के टा मोर कांस्टेंट आसुची सो वी प्रोपोर्शनल टू एल त माने पोटेंशियल डिफरेंस मिले फॉर ए कांस्टेंट करेंट द पोटेंशियल डिफरेंस अक्रॉस द एंड ऑफ द वायर इज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू द लेंथ ऑफ द वायर तले कहा उपरे पिले डिपेंड करूची ना लेंथ ऑफ द वायर उपरे डिपेंड करूची ओके एंड दैट इज कॉल्ड प्रिंसिपल ऑफ द पोटेंशियोमीटर ओके एटा तुम कौन मेजर करछे ना दैट इज कॉल्ड प्रिंसिपल ऑफ पोटेंशियोमीटर ओके तमने एटा कौन पाइले प्रिंसिपलटा फॉर ए कांस्टेंट करेंट द पोटेंशियल डिफरेंस प्रिंसिपल कौन आसला तार पिले प्रिंसिपल फॉर ए कांस्टेंट करेंट द पोटेंशियल डिफरेंस अक्रॉस द एंड ऑफ द वायर इज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू
directly proportional to the length of the wire. Directly proportional to the length of the wire. So V proportional to L, so that implies to V equal to KL. That is called principle of potentiometer. Principle of potentiometer. बुझेला पिले तले जो पोटेंशियोमीटर जो प्रिंसिपल अछि ए प्रिंसिपल टा को हम कोठी यूज करि परबा देखो पिले इठ जदी तुम मागे दिए के रो वैल्यू तुम बाहर करि परबो वी बाय एल के इक्वल टू वी बाय एल के टा को हम कोजे कौन पिले ना वी बाय एल जेहेतु अछि पोटेंशियल डिफरेंस अक्रॉस द लेंथ दैट इज आल्सो कॉल्ड पोटेंशियल ग्रेडिएंट ओके दैट इज कॉल्ड पोटेंशियल ग्रेडिएंट मन रखिथ पे क्वेश्चन ग्रेडिएंट ऊपर आसे फॉर पोटेंशियोमीटर व्हाट इज द वैल्यू ऑफ पोटेंशियल ग्रेडिएंट दैट इज इक्वल टू के ओके के इज द पोटेंशियल ग्रेडिएंट दैट इज वी बाय एल बुझेला पे नेक्स्ट क्लास को हम डिस्कशन करवा व्हाट आर द डिफरेंट एप्लीकेशंस ऑफ पोटेंशियोमीटर ओके थैंक यू।